महल्ला जंगी, जहाँ पे जूतों की मशहूर दुकानें हैं। ये उसका आउटर साइड देखते हैं। यहाँ से आप पीपल मंडी की तरफ जाएंगे। ये रास्ता पीपल मंडी की तरफ जाता है। पीपल मंडी और इसके साथ कुछ बाज़ार वगैरह। ये देखते हैं, ये बर्ड्स की दुकान है। यहाँ पे सारे बर्ड्स देखें, इसके पंजरे बर्ड्स वगैरह आपको मिलेंगे। खूबसूरत छोटे छोटे, ये देख लें इसके चूजे और बर्ड्स। खरीद रहे हैं। ये देखिए, ये मखमूल इसके साथ है। ये क्लास की दुकानें हैं। ये खूबसूरत नज़ारा, ये आउटर व्यू। इसको मेन रोड की तरफ हम आ गए। ये देखिए, ये अभी भी कुछ बाज़ार को हमने छोड़ दिया।